थोड़ी मौज, थोड़ा मजा, थोड़ा काम, अच्छे रिश्ते हों, जीवन में कम से कम 1 या 2 अनकंडीशनल रिलेशंस अगर आपके पास है। अनकंडीशनल का मतलब जो आपको जज नहीं करता, जिनकी सपोर्ट के लिए आपको सोचना नहीं पड़ता कि सपोर्ट करेगा या नहीं करेगा, जिनके बारे में आप जानते हैं कि इसके लिए इतना ही काफी है कि मैं एक पक्ष हूं इस डिबेट में, तो ये नहीं पूछेगा कि तुम सही तरफ हो कि गलत तरफ हो, वो कहेगा तू है तो मैं तेरे साथ हूं, बात खत्म। एक ऐसा रिश्ता होना बहुत जरूरी है।